Good morning, dear learners. Today we will discuss about pedagogy of biological sciences CBS 16. I am Dr. Kalpana Patnilakhia from Uttarakhand Open University, Hardwani. Before studying today's topic, first we look at primary versus secondary sources. What are primary sources? A primary source, a document or physical object which was written or created during the time under study, comes under primary source. These sources were present during an experience or time period and offer an inside view of a particular event. Examples of primary source are original documents, diaries, speeches, manuscripts, letters, interviews, news film footage, autobiographies, and official records. Creative work also fall under primary source. They include poetry, drama, novels, music, and art. Relics or artifacts are also primary sources. Mainly, they include pottery, furniture, clothing, and buildings. Now we look at secondary source. Secondary source interpret and analyze primary source. These sources are one of the steps removed from the event. Secondary sources may have pictures, quotes, and graphics of primary source in them. The example of secondary sources: publication, textbook, magazine article, histories, criticism, commentaries, and encyclopedias. Before understanding about textbook, we should have a clear idea about secondary source, because textbook mainly are secondary source of study. In CPS 16 block 1, unit 1 is biology textbook. We are studying about importance and relevance of biology textbook. Biology textbook is an important secondary source to teach students of secondary level. Because we here are studying about teaching pedagogy of biological sciences for secondary students. First we look at need and importance of biology textbook. One of the most important contribution of biology is to carry out new scientific research, which is very useful for realizing discoveries through the scientific method. Biologists make experiments to learn significant and interesting facts about the world. Textbooks are based to disseminate these aspects among learners. Biology textbook includes topics which explain change in human body. Because humans have similar characteristics with apes, but are more developed in terms of body language and reasoning. Studying biology, everyone is able to know the reasons behind the sudden change that occur in bodies. जैसा कि हम जानते हैं कि सेकेंडरी लेवल पर जो हमारे पास स्टूडेंट्स और लर्नर्स होते हैं, स्पेशली दे बिलोंग टू एडोलेसेंस स्टेज. इन एडोलेसेंस स्टेज देयर अकर सो मेनी चेंजेस इन देयर बॉडी, इन फिजिकल एंड मेंटल इमोशनल एवरी एस्पेक्ट. तो जो बॉडी के चेंजेस हो रहे होते हैं उनको साइंटिफिकली समझना बहुत जरूरी है. तो इन बातों को समझने के लिए जो बायोलॉजी एक विषय है वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है. और बायोलॉजी विषय का जो कंटेंट है वो बच्चों में एक साइंटिफिक टेम्परामेंट प्रोड्यूस करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ताकि वो अपने शरीर में हो रहे परिवर्तनों को आसानी से समझ पाए. Because if there is a certain gain in weight and height of students, they should understand that is the main reason is hormonal secretion. क्योंकि एक तरह से जो हार्मोन सेक्रेट होने लगते हैं एडोलेसेंस स्टेज में, वो एक तरह से जब प्यूबर्टी की ओर बच्चे जा रहे होते हैं तो बॉडी में बहुत ज्यादा चेंजेस होते हैं. सही जानकारी न होने के कारण कई बार बच्चे इससे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत सोर्सेस से जानकारी जुटाने की कोशिश करते हैं और वो कई गलत रास्तों की ओर बढ़ जाते हैं. तो इसलिए यहाँ पर बहुत जरूरी है कि बायोलॉजी टेक्स्ट बुक में इस तरह के जो कंटेंट है वो सारी चीजें समाहित हों, कि बच्चे ह्यूमन बॉडी के चेंज को समझ पाए साइंटिफिकली.
And biology textbook provides answer to large scale problems because जब हम बात करते हैं students की तैयार तो हम उनको हमको उनके individual and social दोनों aspect को देखना पड़ता है क्योंकि जब हम देखते हैं कि human beings are very important creature of this earth so बच्चों को ये समझना बहुत जरूरी है कि दुनिया में क्या चल रहा है Knowing biology can be the answer to some global problems. It provides answer to large scale problems that can affect anyone from different parts of the world. It can even offer solution to environmental problems. And biology teaches basic concept about life. Because the students are very curious, they are very energetic. और उनके पास बहुत ज्यादा एनर्जी होती है वो दुनिया को जानना चाहते हैं समझना चाहते हैं कि क्या ये कि ह्यूमन लाइफ कैसे कवर होती है ह्यूमन लाइफ क्या है उसमें किन किन फैक्टर्स का प्रभाव पड़ता है और मनुष्य और वनस्पतियों के बीच में प्राणियों और वनस्पतियों के बीच में क्या अंतर संबंध है इन सारी बातों को समझने में बायोलॉजी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है बिकॉज इंफॉर्मेशन अबाउट ह्यूमन लाइफ इज ऑल्सो कवर्ड बाय बायोलॉजी इट एक्सप्लेन्स प्लांट एनिमल रिलेशनशिप फॉर फूड कंजप्शन बायोलॉजी ऑल्सो हेल्प्स टू आंसर फंडामेंटल क्वेश्चन अबाउट लाइफ बायोलॉजी कैन लीड टू आंसर टू सम फंडामेंटल क्वेश्चन ऑफ लाइफ सच As how and why our life begin और जीवन पर किन किन बातों का प्रभाव पड़ता है One of the most important contribution of biology is perhaps to pave the way for human beings to carry out new scientific research which is very useful for realizing discoveries through the scientific method. Biologists make experiments to learn significant and interesting fact about the world. So biology is a very important subject to fourth secondary level students. Biology is one of the fundamental foundation of modern health sciences. आधुनिक जो स्वास्थ्य विज्ञान है इनके लिए बायोलॉजी एक महत्वपूर्ण आधार प्रदान करता है क्योंकि बायोलॉजी में मुख्य रूप से बॉटनी और जूलॉजी दोनों ही इसमें समाहित होती हैं तो हमें वनस्पति जगत और जंतु जगत दोनों का अध्ययन करना बहुत आवश्यक है कि ताकि हम हेल्थ साइंसेस के डिफरेंट एस्पेक्ट को समझ पाए तो इस तरह हम एक प्रकार से हम कह सकते हैं बायोलॉजी प्रोवाइड्स फाउंडेशन फॉर मॉडर्न हेल्थ साइंसेस Immunology studies our immune system and how it reacts to all kinds of threats. This is an important aspect of biology. The pathology diagnoses the diseases. This is also based on study of biology. क्योंकि biology के अंतर्गत ही हम microorganisms के बारे में अध्ययन करते हैं और जो plant body, human body, animal body सारी चीजों का जब हम अध्ययन करते हैं वो सारी चीजें बायोलॉजी में समाहित होती हैं तो जो फाउंडेशनल जो फंडामेंटल एक नॉलेज है वो बायोलॉजी में प्रोवाइड करती है बायोलॉजी गिव्स अस आइडिया अबाउट बैलेंस्ड डाइट एंड न्यूट्रिशन एक स्वस्थ जीवन के लिए बैलेंस्ड डाइट बहुत महत्वपूर्ण है एक ऑलराउंड वेल डेवलप्ड पर्सनैलिटी के निर्माण में बैलेंस डाइट महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो बैलेंस डाइट के कंपोनेंट्स हैं कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन फैट्स विटामिंस मिनरल्स तो ये किस तरह से इनका एक डिफरेंट डिफरेंट रेशियो में इन्हें हमें लेना पड़ता है ताकि हमारा जो शरीर है वो स्वस्थ और ऊर्जावान बना रहे इन सारी चीजों को समझने में बायोलॉजी एक मुख्य आधार प्रदान हमें करती है बाय नोइंग हाउ द बॉडी वर्क्स द न्यूट्रिशनिस्ट एबल टू प्लान द परफेक्ट डाइट फॉर एनी नीड वेदर लूजिंग और गेनिंग वेट ईटिंग फॉर एक्सरसाइज और जस्ट फॉर एन ऑफिस It is about knowing how to use protein, fats, carbohydrates, and other key nutrients for healthy body. From genetics to physiology, different branches of biology have much to tell us about the human body and its composition, how it functions, and how it is affected by what we eat, the air we breathe, and all other aspects of world. It can help prevent, cure, and even eliminate the disease. It can even teach us to be stronger and faster. जैसा कि हम वर्तमान परिस्थितियों में देख रहे हैं कि खुद को स्वस्थ एवं सुरक्षित रखने के लिए
एक इम्यून पावर कितना महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है और ऑक्सीजन की क्राइसिस किस तरह से एक पूरे जीवन को एक संकट में डाले हुए है। और तो हम एक तरह से अगर हम थोड़ा समझने की कोशिश करें तो यह एक तरह से जो पोल्यूशन है, जो इम्बेलेंस की स्थितियां हमारे पर्यावरण में उत्पन्न हुई हैं, तो लगता है कहीं ना कहीं ये सारी चीजें इसके साथ भी कनेक्टेड होती हैं। तो इट कैन हेल्प प्रिवेंट क्योर एंड इवन एलिमिनेट द डिजीज, इट कैन इवन टीच अस टू बी स्ट्रॉन्गर एंड फास्टर। तो बायोलॉजी एक महत्वपूर्ण विषय है जो कि सीनियर सेकेंडरी लेवल पर बच्चों को पढ़ाया जाना आवश्यक है। और बायोलॉजी का अध्ययन करके डिफरेंट क्षेत्रों में करियर बनाया जा सकता है, जैसे एज ए फिजिशियन, केमिस्ट, इंजीनियर, इकोलॉजिस्ट, नर्स, साइकोलॉजिस्ट, साइंटिस्ट, डॉक्टर्स, फार्मासिस्ट, टीचर्स एटसेट्रा एटसेट्रा। और विभिन्न क्षेत्रों में अपना एक सक्सेसफुल करियर बनाने में बायोलॉजी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अब हम बात करेंगे बायोलॉजी टेक्स्ट बुक की, क्योंकि जो बायोलॉजी टेक्स्ट बुक है वो किस प्रकार से बनी होनी चाहिए और किस प्रकार से एक अच्छी बायोलॉजी जो टेक्स्ट बुक है वो जो हमारे एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ हैं ऑफ एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टीचिंग बायोलॉजी को अचीव करने में हमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो इसलिए जो बायोलॉजी टेक्स्ट बुक है अब उसे फॉर सेकेंडरी लेवल स्टूडेंट्स शुड बी डिजाइंड एंड शुड बी अप टू मार्क एंड अप टू डेट टू फुलफिल रिक्वायरमेंट ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ सेकेंडरी लेवल। तो हम फर्स्ट में देखेंगे कि क्या इसके क्राइटेरिया हैं, क्राइटेरिया फॉर बायोलॉजी टेक्स्ट बुक। क्राइटेरिया और बायोलॉजी टेक्स्ट बुक की जब हम बात करते हैं तो मुख्य रूप से इसके दो एस्पेक्ट हैं, पहला द ऑथर एंड सेकेंड इज मैकेनिकल फीचर ऑफ टेक्स्ट बुक। द ऑथर की जब हम बात करें, अ गुड टेक्स्ट बुक इज जस्ट एट फेस बाय द ऑथर क्वालिफिकेशन, ऑथर्स क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस। मैकेनिकल फीचर ऑफ टेक्स्ट बुक इंक्लूड प्रिंट एंड पेपर यूज्ड, print and paper, good quality of print and paper should be used for preparing a textbook. The binding should be attractive, hard and durable. Printing should be clear, legible and appropriately spaced. And there should be diagrams, sketches, pictures, wherever they are required. The subject matter, its nature and organization. The subject matter should be developed as far as possible in psychological sequence. Care must be taken of the mental growth and interest of pupil. This is very important. There should be consistency of subject matter and textbook should satisfy the objectives of science teaching. Each chapter should begin with brief introduction and end with a summary. Subject matter should lead to the inculcation of scientific attitude, disciplinary and cultural value. This is very necessary to achieve aims and objectives of NEP 2020. Each chapter should contain assignment at the end, because with the help of assignment we can assess the learning outcome of particular chapter. Heading and subheading should be in bold letter. Each textbook should contain detailed developed content and index. The language of book should be simple, clear, lucid, scientific and precise. The English equivalent of the term should be always given in bracket. The examples in textbook should be given from local environment and from life experiences. This is very necessary. क्योंकि विज्ञान के विषय में ये देखा गया है कि जब उदाहरण दिए जाते हैं तो उदाहरण अगर लोकल एनवायरनमेंट और लाइफ एक्सपीरियंसेस के साथ जोड़ कर दिए जाएं तो इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है कंटेंट की, और स्टूडेंट का एक इंटरेस्ट बना रहता है और स्टूडेंट सीखने के लिए प्रेरित होते हैं और वो एक जो इंटरेस्ट है बच्चों का वो एक तरह से ब्रॉडन होता है, वो अपने अपने सराउंडिंग्स को समझने में के लिए ज्यादा उत्सुक होते हैं, जो कि जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ड्यूरिंग द ट्रीटमेंट ऑफ साइंस सब्जेक्ट द टेक्स्ट बुक केयर शुड बी टेकन टू सी दैट इट इज कोरिलेटेड विद अदर सब्जेक्ट लाइक क्राफ्ट, सोशल एनवायरमेंट एंड फिजिकल एनवायरमेंट। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट to fulfill or to achieve aims of
NEP 2020, क्योंकि यहाँ पर हम जब बात करते हैं तो हमें इंटरडिसिप्लिनरी एस्पेक्ट को ज्यादा फोकस करने की जरूरत है, कि हमें ये नहीं कि विज्ञान अगर हम पढ़ा रहे हैं तो उसको एक सेपरेट सब्जेक्ट की तरह से, विज्ञान को अगर हम पढ़ा रहे हैं तो उसको हम कोरिलेट कर सकते हैं क्राफ्ट के साथ, सोशल एनवायरनमेंट के साथ, फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ। अगर कोरिलेट करके कोई विषय पढ़ाया जाता है तो उसकी इफिशियंसी और जो उसकी रेलिवेंस है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो जो जो जब टेक्स्ट बुक डिजाइन होती है तो उस वक्त इन सारी चीजों का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है कि सब्जेक्ट शुड कोरिलेटेड विद द क्राफ्ट, सोशल एनवायरनमेंट एंड फिजिकल एनवायरनमेंट। ईच टेक्स्ट बुक शुड बी अकम्पेन्ड बाय अ लेबोरेटरी मैनुअल। इट शुड ऑल्सो हेल्प इन द इम्प्रूवमेंट ऑफ सिलेबस। जब हम टेक्स्ट बुक की बात करते हैं तो टेक्स्ट इसमें मेन जो हमारा कंटेंट है वो कंटेंट एक सिलेबस के अकॉर्डिंग होता है, लेकिन जब हमें सिलेबस को तो फुलफिल करना ही करना है, उसको स्टडी तो करना ही करना है, उसके साथ साथ हमें इम्प्रूवमेंट भी पर भी ध्यान देना बहुत आवश्यक है। तो जो टेक्स्ट बुक है वो इस ढंग से डिजाइन होनी चाहिए कि वो सिलेबस में इम्प्रूवमेंट के लिए भी पूरा स्कोप डेवलप कर सके। The fact concept should be modern and within the comprehension of people. जो उसमें चीजें संकल्पनाएं दी गई हैं, जो तथ्य दिए गए हैं, वो बच्चों की समझ के अंतर्गत आने चाहिए, वो आधुनिक होना चाहिए ताकि बच्चे उसको इजिली समझ पाए। और जो बियॉन्ड कम्प्रिहेंशन की अगर हम बात करते हैं तो बहुत ज्यादा यूजफुल नहीं होता है। तो उसको हमें जो जो भी फैक्ट कंसेप्ट है उनको हमें पीपल्स स्टूडेंट के कॉम्प्रिहेंसिव लेवल पर लाने की जरूरत होती है, और इस ढंग से हमारा टेक्स्ट बुक लिखी जानी चाहिए। द कंटेंट शुड कंटेन नॉट ओनली द एस्टेब्लिश्ड फैक्ट बट ऑल्सो द प्रॉब्लम विच आर बीइंग रिसर्च्ड एंड देयर बाय अराउजिंग द इंटरेस्ट इन द पीपल ऑफ दीज पीपल इन दीज। जो हमारा कंटेंट है वो केवल एक एस्टेब्लिश्ड फैक्ट पर आधारित होने के बजाय कुछ ऐसी समस्याएं भी उसमें इंक्लूड होनी चाहिए जिन पर फिर वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भी रिसर्च होने की आवश्यकता है, ताकि बच्चों का उन पर एक इंटरेस्ट डेवलप हो और वो आगे जाकर एक फ्रूटफुल रिसर्च उस पर कर पाए। इट शुड हेल्प इन लिंकिंग अप साइंस विद लाइफ एंड प्रैक्टिस। ये बहुत जरूरी है कि विज्ञान को जीवन और व्यवहार के साथ जोड़ा जाना बहुत आवश्यक है, तभी विज्ञान विषय की प्रासंगिकता और एक्सेप्टेबिलिटी बनी रहती है। और जैसा कि हम जानते हैं कि जीवन को जीने के लिए एक साइंटिफिक आउटलुक, साइंटिफिक टेम्परामेंट बहुत जरूरी होता है, और जीवन की हमारी दैनिक जीवन की प्रत्येक घटना वो वैज्ञानिक है, वो एक सिस्टमेटिक एनी प्रोसेस दैट इज सिस्टमेटिक दैट इज अ साइंस। साइंस क्या है? कोई भी व्यवस्थित ज्ञान जो है वो विज्ञान कहलाता है। और हमारा जो जीवन अगर हम देखें गहराई से थोड़ा सा भी समझने की कोशिश करें तो हमारा जीवन ही विज्ञान है। तो जो हम विज्ञान पढ़ाते हैं या पढ़ते हैं उसको जीवन के साथ और व्यवहार के साथ जोड़ा जाना बहुत आवश्यक है। तो हमारी जो टेक्स्ट बुक है वो इस ढंग से बनना आवश्यक है कि वो हमारे ज्ञान को लाइफ और प्रैक्टिस के साथ जोड़ पाए। द होल कंटेंट ऑफ टेक्स्ट बुक शुड बी एम्ड एट शेपिंग द इंटीग्रेटेड मॉडर्न साइंटिफिक आउटलुक। द कंटेंट शुड बी सिंपल, ब्रीफ, एग्जैक्ट, डेफिनेट एंड एक्सेसिबल। जो कंटेंट है वो सरल होना चाहिए, संक्षिप्त होना चाहिए, एग्जैक्ट मीन्स जो हम कहना चाह रहे हैं वो बात उसमें उजागर होना चाहिए, और डेफिनेट एंड एक्सेसिबल होना चाहिए, तभी हमारी जो विज्ञान पढ़ाने का उद्देश्य है उसको हम अचीव कर पाएंगे और बच्चों में एक साइंटिफिक एटीट्यूड डेवलप कर पाएंगे। थैंक यू वेरी मच, हैव अ नाइस डे एंड बी स्ट्रॉन्ग, बी हेल्दी एंड डेवलप साइंटिफिक टेम्परामेंट। दिस इज वेरी नेसेसरी इन दिस प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट। थैंक यू वेरी मच।